अरे बेबी गर्ल चुप ना यार, तेरी वजह से डिस्टर्ब हो रहा है मुझे। ठीक है, नहीं बोलूंगी। वो सामने से बंदा आ रहा है, वो भी नहीं बोलूंगी। उसे मार भी नहीं बोलूंगी, उससे टोकन लेके मुझे रिवाइव कर, ये भी नहीं बोलूंगी। अरे यार बेबी गर्ल सॉरी, बुरा लगा क्या? मैं तुझसे बात ही नहीं करना चाहती हूँ, मुझे बुरा लगा या अच्छा, वो भी मैं नहीं बोलूंगी। तूने मुझे रिवाइव किया, मुझे बहुत अच्छा लगा, ये बात भी मैं तुझे नहीं बोलूंगी। लेकिन इस बंदे की खोपड़ी जरूर फोड़ूंगी। अबे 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 अबे, हट हट हट। ओह यस, ओह नो, सिंपल गर्ल मुझे रिवाइव कर, ये भी मैं नहीं बोलूंगी। यार बेबी गर्ल नहीं बोल बोल के सब तो बोले जा रहे हो।